पंखा रुको खराब जरा, था, तो सब्र करो। गाँव में तो कोई भी बुला ही लेता है। तो ये फोन किए और बुलाए हमें। हम पंखा एक बार बनाए तो बोले कि ऐसा है कि आप नंबर दे दीजिए, अबे साले, जब भी खराब होगा आपको फोन करके बुलाया जाएगा। तो ये फोन करते थे, हम जाते थे। इनके बिना हम मन नहीं लगता था, सोच लीजिए। इनके बिना मेरा मन नहीं लगता था थोड़ा भी, क्योंकि इस समय प्यार हो गया था बहुत ज्यादा। पंखा ठीक करवा लो, पंखा करा दे। क्या हुआ? पंखा ठीक करवा लो। मेरा पंखा ठीक है। बस साला लगता है नसीबे खराब है।